प्लीज अपने बच्चों को कोई भी कप सिरप देने से पहले ये वीडियो जरूर देखें। हाल ही में मध्य प्रदेश और राजस्थान में कोल्ड रीफ नामक सिरप पीने से 12 बच्चों की मौत हो गई। इन्वेस्टिगेशन में ये पता चला कि इसमें एक जानलेवा केमिकल मिला था जो बच्चों का किडनी फेल कर रहा था। सरकार ने चेतावनी जारी की है, बच्चों को खासकर 2 साल से छोटों को अपनी मर्जी से कोई दवा नहीं देना चाहिए। हमेशा डॉक्टर से पूछे। ये जानकारी हर परिवार तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। इस वीडियो को अभी शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको ऐसे हेल्थ से जुड़ी अपडेट देते रहेंगे। स्टे सेफ, स्टे हेल्थ।